आज हमने एक कस्टमर के लिए पीसी बिल्ड किया है। इसमें i5 12 जनरेशन प्रोसेसर यूज़ किया है और गीगाबाइट का 760M मदरबोर्ड यूज़ किया है। इसमें M.2 1 टीबी लगाया है और गीगाबाइट का 650 पावर सप्लाई यूज़ किया है। एक्सपीजी का 16 32 जीबी रैम लगाया है इसमें। और बनने के बाद इसका सिनेमैटिक वीडियो ये देखिए। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस।